وقال عز وجل كما ورد في سورة الشورى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. محترم رفقائے تنظیم اسلامی و رفیقات تنظیم اسلامی اور محترم احباب و حاضرین، سب سے پہلے میں تنظیم اسلامی کے سال پنجاب اجتماع میں آپ حضرات کو خوش آمدید کہتا ہوں. لاہور شہر سے فاصلے پر ہماری سب سے بڑی ظاہر بات ہے کہ یہاں پر نفری جو ہے شہر لاہور کے حلقے سے ہے، اور عام طور پر ہمارے سالانہ اجتماعات کے موقع پر چونکہ وہ اکثر و بیشتر لاہور میں ہوتے رہے ہیں تو شد رحال کی نوبت کم آتی رہی لاہور والوں کے لیے. یہ اس مرتبہ بہت اچھی بات ہے کہ ہم سب نکلے ہیں، باہر آئے ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ یہاں تقریباً 50 گھنٹے جو آپ یہاں گزاریں گے، گھر والی سہولتیں تو نہیں ہوں گی، خواہ کتنا بھی اہتمام کر لیا گیا ہو، لیکن یہ کہ آپ یہ محسوس کریں کہ آپ اللہ کی راہ میں ہیں، اللہ کے دین کے لیے نکلے ہیں. کوئی دنیاوی غرض و غایت آپ کے پیش نظر نہیں ہے، نہ کوئی تجارت ہے، نہ کوئی تفریح ہے معاذ اللہ. تو اس حوالے سے اس اجتماع کے آداب اور حقوق کو بھی ملحوظ رکھیں، اور اگر کوئی تکلیف آئے تو اسے برداشت بھی پورے ہی خندہ پیشانی کے ساتھ کیجیے. میری آج کی گفتگو کا عنوان ہے ہمارے دکھوں کا واحد علاج اسلام. دیکھیے، انسانی زندگی میں دکھ اور سکھ، ان کا چولی دامن کا ساتھ ہے، دکھ بھی ہے سکھ بھی ہے. سردی کے ساتھ گرمی بھی ہے، نرمی کے ساتھ سختی بھی ہے. ان مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا، یسر کے ساتھ عسر ہے، عسر کے ساتھ یسر ہے. لیکن انسان نفسیاتی طور پر متاثر جو ہوتا ہے زیادہ، وہ تکلیف سے ہوتا ہے، دکھ سے ہوتا ہے. خوشی آتی ہے تو وہ ایسے گزر جاتی ہے، اس کا وقت کا بھی پتہ نہیں چلتا گزرتے ہوئے، بڑی تیزی کے ساتھ وقت گزر جاتا ہے. لیکن غم کا معاملہ ہو جائے تو ایک ایک لحظہ جو ہے وہ بڑا کٹھن ہو جاتا ہے، بڑی مشکل سے گزرتا ہے. تو انسان کے احساسات پر زیادہ جو اثر آتا ہے وہ دکھ کا آتا ہے. بعض فلسفے دنیا میں ایسے ہیں کہ جنہوں نے اس دکھ، خاص طور پر جو حساس انسان اس کو محسوس کرتا ہے، اس کے اعتبار سے یہ کہا ہے کہ دنیاوی زندگی نرا دکھ ہی دکھ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ تعداد انسانوں کی بہت بڑی تعداد ہے جو بدھ مت کی پیروکار ہے، اور بدھ مت کا کلمہ طیبہ یہ ہے، یعنی یہ ان کا اصل الاصول ہے، جیسے ہمارے دین کا اصل الاصول ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کلمہ طیبہ. ان کا جو کلمہ طیبہ ہے وہ یہ سروم دکھم، سب دکھ ہی دکھ ہے، سب مصیبت ہی مصیبت ہے. انسانی زندگی جو ہے وہ تو صرف دکھوں سے اور تکلیفوں سے عبارت ہے. اسی کو غالب نے بھی کہا ہے، آپ نے یہ شعر غالب کا میں نے بہت سے دروس میں سنا ہوگا کہ قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں. یہ قید حیات ہے، ابھی آپ حدیث سن رہے تھے، دنیا سجن المومن، مومن کے لیے یہ دنیا کی زندگی جو ہے جیل خانہ ہے، یہ قید ہے، قید حیات. جیسے جیل میں آدمی اپنی مرضی سے نہیں جاتا، بھیجا جاتا ہے، اپنی مرضی سے نہیں نکلتا بلکہ نکالا جاتا ہے، اسی طرح لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے، تو دنیا کی زندگی جو ہے وہ واقعتاً ایک اعتبار سے قید خانہ ہے. قید حیات و بند غم اصل میں دونوں ایک ہیں. جب تک یہ زندگی رہے گی غم بھی لگا رہے گا، تکلیفیں لگی رہیں گی، مصائب آتے رہیں گے، انسان کو دکھوں کا سامنا رہے گا، واسطہ رہے گا. موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں؟ ظاہر بات ہے جب تک زندگی ہے تو غم ہے، تو موت سے پہلے نجات نہیں مل سکتی، اگرچہ اس کے بعد کا اگلا مرحلہ جو ہے، جو حقیقت کو جاننے والے ہیں وہ تو جانتے ہیں کہ اس کے بعد تو غم کا اور بڑا کڑا مرحلہ آنے والا ہے. اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. اگر اللہ ہمیں معاف فرمائے، اپنی
رحمت اور مغفرت سے ہمیں اب ڈھانپ لے, جیسے کہ حضور نے فرمایا اللہ یتغمدنی ربی برحمتہ. حضور نے فرمایا کہ کوئی انسان بھی محض اپنے اعمال کی بنیاد پر جنت میں نہیں داخل ہو سکے گا جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے. کسی صحابی نے بڑی ہمت کی, بڑے جرت کا معاملہ کیا, پوچھ لیا کیا حضور آپ بھی, ظاہر بات ہے آپ بھی انسان ہیں, آپ بھی بشر ہیں, قرآن مجید میں کہلوایا گیا ہے اور انما انا بشر مثلکم, تو اگر آپ کہتے ہیں کوئی انسان جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا محض اپنے اعمال کی بنیاد پر جب تک کہ رحمت خداوندی دستگیری نہ کرے, تو کیا آپ بھی اس قاعدہ کلیہ میں شامل ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں میں بھی, الا یتغمدنی ربی برحمتہ, جب تک کہ میرا رب مجھے اپنی رحمت سے ڈھانپ نہیں لے گا میں بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکوں گا. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ وہاں ہمیں بچا لے, لیکن جو وہاں نہیں بچایا گیا, اب ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے جو مصیبت ہے وہ تو پھر دائمی ہے, ابدی ہے, دکھ ہی دکھ ہے. میں اس کی طرف زیادہ جانا نہیں چاہتا اس وقت, اصل میں میرا موضوع جو ہے وہ اس دنیا میں دکھوں کا علاج. اب اس اعتبار سے غور کیجئے, دکھ دو قسم کے ہیں. قرآن مجید پر جتنا میں نے غور کیا, دکھ ایک تو وہ ہے کہ جو ناگہانی طور پر آ جاتے ہیں, اس میں ہماری کسی غلطی کو دخل نہیں ہوتا, وہ کوئی آفت سماوی ہے, کوئی زلزلہ آ گیا ہے. ابھی آپ کو معلوم ہے بھوج جو قصبہ تھا گجرات سٹیٹ کا, انڈیا کا پورا ختم ہو گیا, اس میں بہت سے مسلمان بھی تھے. جب کوئی آفت سماوی آتی ہے تو وہ ظاہر بات ہے کہ پھر سب کے سب لوگ اس کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. زلزلہ آ گیا یا کوئی اور طوفان آ جائے, جیسا کہ کئی مرتبہ آپ نے اخبارات میں پڑھا ہوگا, اس سال امریکہ میں بہت طوفان آئے ہیں, مشرقی ساحل پر بار بار طوفان آئے, وہاں بھی لوگ مرتے ہیں, وہاں بھی چھتیں اڑ جاتی ہیں, وہاں بھی تباہی جو ہے آتی ہے. تو اس حوالے سے ایک تو ہے وہ ناگہانی آفات, آفت ارضی ہو یا آفت سماوی ہو, زلزلہ ہے یا آفت ارضی ہے, طوفان آ گیا ہے, کوئی سائیکلون آ گیا ہے یا آفت سماوی ہے, یا کوئی آسمان سے بڑا سا پتھر آ جائے. آپ کبھی کبھی اخبارات میں پڑھتے ہوں گے کہ ایک بڑی چٹان پاس سے گزر گئی, بہت بڑی خلائی چٹان جو ہے زمین کے قریب سے ہو کر گزر گئی, زمین بچ گئی, ورنہ اگر وہ زمین سے ٹکرا جاتی تو نہ معلوم کتنا بڑا یہاں پر تباہی کا معاملہ ہوتا. بڑے بڑے جو ہے شہاب گرتے رہے زمین کے اوپر, بڑی بڑی تباہیاں آتی رہی ماضی میں. تو ایک تو یہ ہے, اور ان میں بھی تقسیم کیجئے, یہ ناگہانی تکلیف, ناگہانی مصیبت, یا کوئی آفت سماوی یا آفت ارضی, اس کی بھی پھر دو قسمیں ہو گئیں. ایک وہ کہ جو افراد کو متاثر کرتی ہے انفرادی سطح پر, آدمی سڑک پر جا رہا تھا, پیچھے سے آ کر کسی گاڑی نے ٹکر ماری, گر گیا, ٹانگ ٹوٹ گئی. اب ظاہر بات ہے کہ اس میں اس کا کوئی قصور نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بات آ گئی ہے. یا یہ کہ کوئی اگر اجتماعی سطح پر آیا, جیسا کہ زلزلہ ہے یا جیسا کہ کوئی سائیکلون ہے, کوئی بڑا طوفان ہے, بہت بڑے فلڈز آ گئے ہیں. اس وقت بھی موزمبیک میں بہت بڑا فلڈ آیا ہوا ہے, ساؤتھ افریقہ میں, اور افریقہ میں اس پچھلے سال بھی بہت بڑا فلڈ آیا تھا, بڑی تباہی آئی تھی آ رہا. تو یہ آفت سماوی, یہ ظاہر بات ہے کہ اجتماعی سطح پر آتی ہے, بڑی بڑی مقدار میں اور تعداد میں لوگ متاثر ہوتے ہیں, لاکھوں لوگ بے گھر ہو جاتے ہیں, ہزاروں آدمی مارے جاتے ہیں. تو پہلی شکل جو ہے دکھ کی, جیسا کہ میں نے عرض کیا, وہ ناگہانی دکھ, کوئی آفت ارضی, کوئی آفت سماوی, خواہ وہ انفرادی ہو خواہ اجتماعی. اس کے ضمن میں کیا علاج ہے؟ ظاہر بات ہے کہ اس کا علاج یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ اس کو ختم کر سکیں. انگریزی کا ایک محاورہ ہے, واٹ کین ناٹ بی کیورڈ مسٹ بی انڈیورڈ. جو چیز جو ہے جس کا علاج نہیں ہو سکتا وہ تو برداشت کرنی پڑے گی. بعض بیماریاں بھی ایسی ہیں, ڈائبٹیز ہو گئی ہے, شوگر کا مرض ہو گیا, ڈاکٹر آپ کو بتائے گا کہ بھائی اب یہ مرض جائے گا نہیں, اب آپ کو اس مرض کے ساتھ ہی اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر کے اپنی غذا وغیرہ اس کے مطابق طے کر لیجیے, ورنہ یہ کہ یہ نہ سمجھیے کہ یہ مرض چلا جائے گا. تو واٹ کین ناٹ بی کیورڈ مسٹ بی انڈیورڈ. لہذا ان آفت سماوی ورزی, چاہے وہ انفرادی سطح پر متاثر کرتی ہوں انسانوں کو اور چاہے اجتماعی سطح پر, اس کا تو علاج ایک ہی ہے. عربی میں بھی ایک محاورہ یہ ہے کہ کسی نے پوچھا تھا کہ بچھو کے کاٹے کا کیا علاج ہے,
अलबुकाओ इला सबाह, रात को अगर काटा है किसी बिच्छू ने तो रोते रहो सुबह तक, ये इलाज है उसका, और कोई इलाज है ही नहीं। तो जो चीज ला इलाज है उसे बर्दाश्त करना, गोया कि यहां जो असल शय होगी कि दुनियावी आफात, अर्जी और समावी आफात, नागहानी आफात, नागहानी मुसीबतें, उनके जिम्मन में हमें ऐसी शय की जरूरत है जो हमारे अंदर बर्दाश्त पैदा कर दे, उसको झेलना आसान बना दे, हम उसकी वजह से बुझ कर ना रह जाएं, हमारी हिम्मतें जवाब ना दे जाएं, हमारा इरादा खत्म ना हो जाए, हमारा हौसला पस्त ना हो जाए, बल्कि बर्दाश्त हो, झेल ना हो, तहम्मुल हो। अभी बुट्टर साहब कह रहे थे अल्लाह ताला जरा सा मुतहम्मिल है, मैंने कहा यह बहुत गलत बात कह रहे हैं, अल्लाह बहुत मुतहम्मिल है। वो जरा सा तो यूं समझिए कि उनके कहने के अंदाज में ये बात आ गई, जरा सा रहीम भी है। नहीं नहीं, वो बहुत रहीम है, बहुत मुतहम्मिल है, बहुत हलीम है। लेकिन ये कि हमें ये जो आफात समाविया और अर्जियां हैं जो हमारे ऊपर आ जाती हैं अल्लाह की तरफ से, इनके जिम्मन में ज़हनी एक एटीट्यूड पैदा हो जाए, सोच का एक खास रुख बन जाए, इंसान के एहसासात एक खास तर्ज पर ढल जाए, तो फिर उनको बर्दाश्त करना आसान हो जाता है। और वो क्या है? वो हमारे ईमान का लाजमी तकाजा है। ईमान हमें यह बताता है कि कोई मुसीबत जमीन में आती है ना तुम्हारी जानों पर आती है बगैर इज़्न रब, जो कुछ आ रहा है अल्लाह ताला के फैसले से आया है, ये कोई अंधा बहरा मादा नहीं है, ये कोई अंधा भैंसा नहीं है कि उसने आके आपको टक्कर मार दी है, नहीं नहीं नहीं, ये तो समी और बसीर, अलीम और खबीर अल्लाह, और हकीम और कदीर अल्लाह का फैसला है। लिहाजा ये मिन जानिब अल्लाह है, इसको तुम समझो कि अल्लाह ताला की तरफ से है। और जब अल्लाह की तरफ से है तो सूरह आले इमरान में फरमाया बियदिहिल खैर, उसके हाथ में तो खैर ही खैर है, यानी बजाहिर तुम्हें महसूस होता भी हो कि ये मेरे लिए तकलीफ दे बात आ गई है, तो इसको यूं समझो कि इसका नतीजा जो मेरे हक में निकलेगा वो खैर होगा। फौरी तौर पर तो तकलीफ है, मुझे अच्छी नहीं लग रही, नागवार है, लेकिन नतीजा इसका खैर निकलेगा। जैसे बच्चा बीमार है, मां उसे दवा पीने पर मजबूर कर रही, कड़वी दवा है, वो तो समझता है मुझ पर बड़ा जुल्म हो रहा है, या आप ले गए उसे डॉक्टर के यहां टीका लगवाया है, वो तो चीख रहा है, रो रहा है, लेकिन आपको मालूम है, काश उसे भी मालूम हो जाए कि मेरे खैर के लिए, मेरे भले के लिए, अगर उसे ये मालूम और महसूस हो जाए तो उसकी तकलीफ उसके अंदर बहुत कमी आ जाएगी, वो सहार लेगा उसको, वो बर्दाश्त करेगा। इस हवाले से इसका जो हमारे दीन में इसका नाम है, इस जहनी कैफियत का, इन एहसासात का, उसे हम कहते हैं तस्लीम और रजा। जो कुछ आ रहा है अल्लाह की तरफ से आ रहा है, लिहाजा सरे तस्लीम खम है, ए अल्लाह हम कबूल करते हैं, रजा हर हाल में तेरी रजा पर राजी है, जो तेरा फैसला है हमें बसर और चश्म कबूल है, तस्लीम और रजा, हम भी तस्लीम की खू डालेंगे, बेनियाजी तेरी आदत ही सही, अल्लाह तो बेनियाज है, लेकिन ए अल्लाह तू हमारे लिए जो भी तकलीफ का तूने फैसला किया हम तस्लीम की खू डालेंगे, आदत पैदा कर लेंगे अपने अंदर कि हर चाकी मारेख ऐने अल्ताफस्त, कि मेरा साकी मेरे प्याले में जो कुछ डाल दे उसका लुत्फ गर्म है। ये मकाम रजा है, ये ईमान का एक ऐसा तकाजा है कि जिसको हम कहेंगे ईमान की हलावत, ईमान की मिठास। अगर आपका मुंह कड़वा हो जाए तो आप चीनी खाते हैं ताकि मुंह का जायका ठीक हो जाए, अगर तकालीफ की वजह से, दुख की वजह से आपके एहसासात के अंदर कोई खराबी पैदा हो रही है, ये जो मकाम रजा है ये उसके लिए कंद है, ये उसके लिए चीनी है, ये उसके लिए शहद है, ये उसकी तलखी को जाहिर कर देने वाली शी है कि अल्लाह तेरी रजा पर राजी, राजी ब रजा ए रब। अब इसके जमन में समझिए, ये तो उसूली बात मैंने आपको बता दी, इसकी तीन कैफियात हो सकती है क्यों अल्लाह की तरफ से ये चीजें आती हैं। सबसे पहली शय है, अब वो जो आयात मैंने सुनाई थी वो सुन लीजिए, पहले तर्जुमा सूरह तगाबुन में फरमाया मा साब मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह, देखो कोई मुसीबत तुम पर नहीं आ सकती, नहीं आती मगर अल्लाह के इज़्न से। वमन युमिन बिल्लाह,
और जो शख्स अल्लाह पर ईमान रखता हो, यहदे कल्बा, अल्लाह उसके दिल को हिदायत दे देता है, उसके दिल को सुकून अता कर देता है, वो राजी बरदाए रब हो जाता है, उसमें शिकवा नहीं रहता, उसमें शिकायत नहीं होती, उसमें तलखी नहीं होती, क्यों हो गया, कैसे हो गया, क्यों हो गया, नहीं होना चाहिए, नहीं नहीं नहीं, ये सारा जो पेच आदमी खाता रहता है ना अंदर ही अंदर, वो जो पेच खा रहा है, ये सब पेच से निजात मिल गई। बरू कशीर से पेचा के हस्तबूद मरा, चे उकदहा के मकाम रजा कशूद मरा, ये पेच खाना जो है पेच पेचा के हस्तबूद, उससे अल्लाह ताला ने मुझे निजात दे दी है मकाम रजा के जरिए से। कितने बड़े बड़े उकदे मेरे हल हो गए इस मकाम रजा से, चे उकदहा के मकाम रजा कशूद मेरा, मेरे तो बहुत से उकदे इससे हल हो गए। इस हवाले से एक मोटी बात तो ये हो गई, लेकिन अब इसको तीन हिस्सों में तकसीम कीजिए। पहली बात यह कि ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश के तौर पर आते हैं। आजमाइश, मेरा बंदा इस पर सब्र करता है या नहीं, या मेरे खिलाफ बकवास करने पर आमादा हो जाता है। अल्लाह तो ऐसा है, अल्लाह ने तो हम पर कभी कभी करम किया ही नहीं है, अल्लाह तो जालिम, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, कहीं ऐसा तो नहीं मेरा बंदा जो है तकलीफ को झेलता है मेरी वजह से, ये समझ के कि अल्लाह की तरफ से आई। ये सब जो है ये बहुत बड़ी कामयाबी है अगर इंसान को हासिल हो जाए। और इस सब्र के नतीजे में दो और बातें पैदा होती हैं। ये मजामीन अलग अलग दुरूस के अंदर आते रहे हैं, लेकिन आज एक नए उन्वान के तहत जमा होकर आ रहे हैं। पहली बात ये होती है कि ये इम्तिहान का नतीजा क्या निकलता है, कि आपने एक इम्तिहान पास किया तो आपके अगले दर्जे में तरक्की हो जाती है। पांचवीं का इम्तिहान पास कर लिया ना तो छठी में जाएंगे, अब छठी का इम्तिहान पास करेंगे तो सातवीं में जाएंगे, सातवीं का पास करेंगे तो आठवीं में। दर्जा बदर्जा इंसान की दीनी ईमानी और रूहानी तरक्की का जरिया यह आजमाइश बनती है। जितना इसमें सब्र होगा, जितना इसमें तस्लीम और रजा जो है आप हासिल करते जाएंगे, तो आपके दर्जे बुलंद होते चले जाएंगे, आपका इम्तिहान कड़े से कड़ा आएगा, बड़े से बड़ा आएगा, मुश्किल से मुश्किल तर आएगा। एक वक्त में एमए का इम्तिहान भी आपको देना होगा, एक वक्त में हो सकता है पीएचडी के लिए थीसिस आप लिखे, फिर उसके ऊपर जो है टीम बैठी हुई और आपसे वो बहस करे, जिरा करे आपसे, वो भी करना होगा। लेकिन यह कि अगर प्राइमरी ही में फेल हो गए तो उसका सवाल ही पैदा नहीं होता कि कभी आप एमए का या पीएचडी का थीसिस भी लिखे। और इसी को दूसरे अंदाज में कहा गया है कुरान मजीद में, वले युबलियल मोमिनीन मिन्हु बलान हसना। असल में इबला कहते हैं, बला यबलू जो है अरबी जबान में आता है आजमाना, खलकल मौत वल हयात लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, यही मानी इब्तला के में, इब्तला यब्तली आजमाना। इबला युबली जो आता है बाबे फाल से, उसमें आता है किसी को किसी तकलीफ में डालकर उसको निखारना, कि उसका जौहर निखर जाए, उसके अंदर जो खैर है वो और चमक जाए, लोगों को भी मालूम हो जाए कि ये शख्स इस मकाम का अहल है, इसके अंदर ये सलाहियत है, इसमें ये कुव्वत मौजूद है। तो ये गोया के अहले ईमान की सलाहियतों को निखारने के लिए और उनके दर्जात की तरक्की के लिए भी अल्लाह ताला दुनिया के अंदर ये मुसीबतें और इम्तिहानात जो हैं आजमाइश के हवाले से अफराद पर भी इज्तमाई तौर पर भी लाता है। और एक इसका और भी है, अहले ईमान पर इस तरह के इब्तला व आजमाइश की एक नौयत और भी है, और वो ये है कि जो भी आपसे गैर इरादी तौर पर, या ये कि आपने कोई गुनाह इरादी तौर पर भी कर लिया, अल्लाह ताला उसकी सजा इसी दुनिया में देकर आखिरत की सजा से महफूज कर देता है। गोया कि इससे बड़ा खैर क्या होगा, यहां की सजा क्या है, झेल ली आपने, बुखार आ गया, टांग टूट गई, चलिए तीन महीने आप बिस्तर पर पड़े रहे ना, और क्या हुआ, कुछ नहीं। लेकिन ये क्या आखिरत की सजा मिलती है, बहुत अजीब होती है। लिहाजा कफारा बनाता है अल्लाह ताला गुनाह, इन जो भी गुनाह हो गए हैं, गलतियां हो गई हैं, उनका कफारा अल्लाह ताला बंदे मोमिन के लिए। हुजूर की एक हदीस है, उसका मतलब मुझे इस वक्त याद नहीं है, कि मोमिन का मामला अजीब है, उसे कोई तकलीफ पहुंचती है सब्र करता है, वो उसके गुनाहों का कफारा बन जाता है, और अगर कोई खूबी मिलती है उस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है, उसके दर्जात बुलंद हो जाते हैं। तो ये मामला जो है अल्लाह ताला की तरफ से बंदे मोमिन के हक में खैर, कि दर हकीकत उसके उन गुनाहों की पादाश के जो इसने यहां कर लिए हैं, यही दुनिया में देकर धो दिया जाए, पाक कर दिया जाए,
जैसे आपको मालूम है धोबी जो है कपड़े को भट्टी में चढ़ाता है, गर्म पानी में डालता है, डालता ताकि उसका मैल निकले, उसके आगे पटकता भी है जरा उसको ताकि वो मैल अच्छी तरह छट जाए उससे। इसी तरह अगर दुनिया में हमारे मैल छट जाएं, दुनिया में अगर हमारे गुनाह धुल जाएं, तो ये बड़े नफे का सौदा है, बड़े नफे का सौदा है, बड़े नफे का सौदा है। इस एतबार से आप गौर कीजिए कि अगर ये हकायक हमारे सामने रहे तो क्या कोई तकलीफ दुनिया की हमें भारी महसूस होगी। हमें तो बताया यह गया है कि आसा अन तकरहू शैयन व हुवा खैरुल लकुम व आसा अन तुहिब्बू शैयन व हुवा शर्रुल लकुम वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून। हो सकता है कि तुम किसी चीज को नापसंद करो, दरा आले कि उसी में तुम्हारे लिए खैर है, तुम्हें नहीं पता। और हो सकता है तुम किसी चीज को पसंद करो, दरा आले कि उसमें तुम्हारा शर है, लेकिन तुम्हें नहीं मालूम। अल्लाह यालमु अंतुम ला तालमून, अल्लाह जानता है तुम नहीं जानते। इस हवाले से सुबर्दुम बितो माया खेशरा तुदानी हिसाबे कमो बेशरा, ए अल्लाह इसको कहते हैं तफवीज। ये सूरह तगाबुन के दर्स में ये तमाम मजामी तफसील से आते कि ईमान के जो बातनी सवारात हैं उसमें सबसे पहले मकाम रजा है, फिर तफवीज है, तवक्कुल है। आप मेहनत कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, नतीजा नहीं निकला। एक नतीजा ये निकले, एक बच्चे ने बहुत मेहनत की है, दिन रात काम किया, फेल हो गया इम्तिहान में। अब सदमे से कमर टूट सकती है उसकी, लेकिन नहीं, हो सकता है कि अल्लाह ताला ने इसी में मेरे लिए खैर रखी हो। इसलिए कि हमारी मेहनत से कुछ नहीं होगा, हमारे मादी वसाइल से कुछ नहीं होगा, होगा अल्लाह के इज़्ज़त से, अल्लाह की मर्जी से, अल्लाह की मशीयत से। यह हमारे लिए खास तौर पर इस एतबार से बहुत अहम नुकता है। हम सब राह हक के मुसाफिर हैं, अपने अपने बस पढ़ते मेहनत कर रहे हैं, वक्त भी सर्व कर रहे हैं, माल भी सर्व कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, मुशक्कत कर रहे हैं। लेकिन फर्ज कीजिए, जैसा कि है फिर वाकई फर्ज क्या कीजिए, वो तो वाकई सामने की बात है, नताई निकलते नजर नहीं आ रहे, कदम नहीं बढ़ रहे, हमारी तरफ लोगों का रुझू आम नहीं है। ठीक है, इस पर कतन बददिल होने की बात नहीं, ये अल्लाह ताला की मशीयत में होगा, जब वो चाहेगा तब होगा। हमारा काम यह कि अपना फर्ज अदा किए चले जाए बस, और नतीजे से बिल्कुल जहन को अपने मुनकते कर ले, जहन का कोई ताल्लुक आपके नतीजे के साथ ना रहे। ये जब तक कैफियत हमारी नहीं होगी, हम इस राह पर इस्तेकामत और मदाम इस पर मेहनत और जिद्दोजहद करना जो है वो हमारे लिए मुमकिन नहीं रहेगा। इसके लिए मैं अगर आपके सामने रखूं मामला कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पहले 10 बरस हैं, जब से आपको आगाज हुआ है वही का, उसके बाद से पहले 10 बरस दिन रात की मेहनत, शदीद मुशक्कत, यहां तक कि अल्लाह भी रोक रहा है, नबी आप अपने आप को हलाक कर लेंगे। ला अल्लाह का बाकी नफ्स का अल्लाह यकुनु मोमिनीन, क्या आप अपने आप को इस सदमे में हलाक कर लेंगे, ये मान नहीं ला रहे, इस कदर सदमा। लेकिन उसके साथ ये है कि ये नहीं है कि नतीजा नहीं निकल रहा तो काम छोड़ के बैठ जाए, नहीं, माशाल्लाह माशाल्लाह, नतीजा ना निकले तो हजरत नूह अलैहि सलाम की उम्र भी अगर हुजूर की होती, 950 बरस भी हुजूर दावत देते थे, आपका काम था, आपका फर्ज था। हजरत नूह अलैहि सलाम भी तो आखिर अल्लाह के एक बंदे थे, अल्लाह के रसूल थे, 950 बरस तक दावत दी है। फलबिसा फीहिम अल्फ सनतिन इल्ला 50 आमा, ये तो हम मानते ही ना, अगर कुरान के अंदर नस कतई सरी अल्फाज ना होते कि 950 बरस तक रहे, वरना ये बात समझ से बालातर है। आमतौर पर मालूम होता है कि उस दौर में अभी उम्र ज्यादा थी लोग। बहरहाल जो मैंने अर्ज किया था कि दुख जिससे इंसान मुतासिर होता है, उसकी एक किस्म वो है कि जो हमारी हमारे इरादा और इख्तियार से बाहर, अल्लाह की मशीयत से, अल्लाह के इज़्ज़त से, अल्लाह की मर्जी से आता, उसके लिए हमारा काम सिर्फ बर्दाश्त है। जो शय भी हमें बर्दाश्त की सलाहियत अता कर दे वही उसका इलाज है। जैसे आपको मालूम है कि बुखार बहुत तेज चढ़ा हुआ है, उसकी दवा नहीं है एस्प्रिन या कोई और पैरासिटामोल, बुखार की शिद्दत को कम कर देगा, वो कोई इलाज नहीं है। इलाज तो होगा अगर मालूम हो कि कौन से जरासीम है, किसकी वजह से है, उसका सही सही एंटीबायोटिक कौन सा है, वो दिया, वो इलाज होगा, ये इलाज नहीं है। लेकिन उसकी शिद्दत की कमी और उसके अंदर जो एहसास है झेल जाने का, वो इंसान के लिए आसान हो जाता है।
یہی مضمون آیا ہے سورہ حدید میں بھی, ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم. یہاں کھول دیا اس مضمون کو. میں نے عرض کیا تھا نا کہ یہ آفت سماوی بڑے پیمانے پر بھی ہو سکتی ہے زمین میں, یعنی زلزلہ آ گیا, فلڈ آ گیا, طوفان آ گیا, ولا فی انفسکم, خاص تمہاری جان میں. تمہیں بخار ہو گیا, تمہیں ٹی بی لگ گئی, تمہیں کوئی اور بیماری آ گئی, تمہیں کینسر ہو گیا, معاذ اللہ, سمع معاذ اللہ, ہوتا ہے, آخر ہوتا ہے, دنیا میں انسانی زندگی کے ساتھ یہ ساری چیزیں لگی ہوئی ہیں. لیکن یہ چیزیں, ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم, نہیں پڑتی تم پر کوئی پڑنے والی کوئی مصیبت, کوئی تکلیف, نہ پوری زمین میں بڑے پیمانے پر, نہ تمہاری جانوں میں انفرادی سطح پر, الا فی کتاب من قبل ان نبراہا, مگر یہ کہ وہ تو ایک کتاب میں, کتاب اللہ کے علم کی کتاب, ام الکتاب, اس میں پہلے سے درج موجود ہے. یہ الرٹ اپ نہیں ہو گیا, یہ اچانک نہیں ہو گیا. آپ اچانک سمجھتے ہیں کہ صاحب میں تو جا رہا تھا, اچانک ٹرک نے آ کے مجھے دھکا مار دیا. اچانک کوئی شے یہاں نہیں ہوتی. اس کائنات میں پتا تک نہیں ہلتا جب تک کہ اس نے رب نہ ہو. اچانک کا کیا سوال. تو در حقیقت جو ہوتا ہے وہ اللہ تعالی کے علم میں پہلے سے ہے, علم کامل, ما کان وما یکون, جو کچھ ہوا ہے, جو کچھ ہوگا, مستقبل, ماضی, کل کا کل, آنے واحد میں اللہ کے علم میں موجود ہے. لہذا یہاں اچانک کچھ نہیں ہوتا. جو بھی آیا ہے اللہ کے علم سے آیا ہے, اور یہ پہلے سے اللہ کے علم کے اندر موجود تھا, لکھا ہوا تھا, الا فی کتاب من قبل ان نبراہا ان ذالک علی اللہ یسیر. یہ تمہیں تو مشکل نظر آئے گا لیکن اللہ پر بڑا آسان ہے. اللہ کا علم کامل, ما کانا ما یکون کو حاوی ہے. لکہ لا تاسو علی ما فاتکم, تاکہ تم افسوس نہ کیا کرو ان چیزوں پر جو تم سے چھوٹ جائیں, جاتی رہیں, چھن جائیں. کوئی موقع تھا, ہاتھ سے نکل گیا, کوئی دولت تھی, اس پر ڈاکہ پڑ گیا, کوئی اور مصیبت ہے, وہ آ گئی, کوئی عزیز فوت ہو گیا, اکلوتا بیٹا تھا فوت ہو گیا, وغیرہ وغیرہ. ما فاتکم, فات سے ہی فوتیدگی ہے نا. جو شے بھی نکل جائے, چلی جائے, ہاتھ سے جاتی رہے, چاہے وہ کوئی آپ کا عزیز تھا جو فوت ہو گیا تو آپ کے ہاتھ سے نکل گیا, یا کوئی مال تھا جو آپ کے قبضے سے نکل گیا, ڈاکہ پڑ گیا, چوری ہو گئی, نقصان ہو گیا کاروبار میں بہت بڑا, اس پر افسوس نہ کیا کرو. اگر افسوس کرو گے تو اس کا مطلب کیا ہوگا کہ تمہیں اللہ پر اعتماد نہیں ہے, یا تم سمجھتے ہو کہ اللہ کے سوا بھی کوئی ہے جو یہ کام کر سکتا. کائنات میں تو ایک ہی کی مرضی چلتی ہے, وہ ہے اللہ. لہذا اگرچہ وہ کسی کے ذریعے سے تکلیف آپ کو پہنچی ہے, کسی نے آپ کو پتھر مارا ہے, وہ پتھر ہو سکتا ہے آپ کو نہ لگتا, لگ گیا ہے تو اللہ کے فیصلے سے لگا ہے. اس کا باپ بھی نہیں پتھر مار سکتا آپ کو اگر اللہ کا اذن نہ ہو. لہذا آپ پتھر مارنے والے کو بھی مجرم سمجھیے, ٹھیک ہے, اس سے بھی قصاص لینے کا آپ کو حق ہے, لیکن یہ جان لیجئے کہ جو آیا ہے پتھر وہ اذن رب سے آیا ہے. اب ظاہر بات ہے کہ اگر یہ کیفیت ہوگی تو غصہ اتنا نہیں ہوگا اس شخص پر کہ جس نے یہ کام کیا ہے, بلکہ ہو سکتا ہے آدمی مسکرا کے رہ جائے. جیسے کہ وہ میں واقعہ سناتا رہا ہوں اپنے دروس میں کہ ایک درویش مرنگ ساتھ بھی جا رہا تھا, جو رب کرے سو ہو, جو رب کرے سو ہو, جو رب کرے سو ہو. کسی شخص نے پتھر اٹھا کر دے مارا, اس کے سر پہ لگ گیا کہ اس نے پیچھے پلٹ کر دیکھا کس نے مارا ہے. اس نے مجھے کیا دیکھتے ہو, جو رب کرے سو ہو, یہ تو رب کے مارنے سے. اس نے کہا مجھے تو یہ پتھر رب کے مارے ہی لگا ہے, لیکن میں دیکھ یہ رہا تھا بیچ میں کس کا منہ کالا ہو گیا, اپنے لیے کس نے ایک گناہ کما لیا, اپنے لیے کس نے ایک مصیبت جو ہے وہ مول لے لی, وہ بیچ میں تم آ گئے ہو, پتھر اللہ کی طرف سے آیا ہے, لیکن اس کا عذاب, اس کا وبال تم پر آ جائے گا. بہرحال یہ تو میں نے عرض کیا آپ کے سامنے, وہ چیزیں کہ جو آ جاتی ہیں, وہ تکالیف, وہ مصائب جو اللہ کی طرف سے, من جانب اللہ ہے, اس میں آپ کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے, وہ آپ پر آ گیا. دوسری تکلیفیں وہ ہیں جن کے لیے فارسی میں کہتے ہیں خود کردہ, اپنے ہاتھوں جو مصیبتیں آتی ہیں. اس کے لیے میں نے آپ کو سورہ شورا کی آیت سنائی ہے, ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. جو مصیبت بھی تم پر آتی ہے انسانوں, وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوتوں کی وجہ سے آتی ہے. اور ابھی تو اللہ بہت سی چیزوں کو تو معاف بھی کرتا رہتا ہے, ہر تمہاری غلطی پر پکڑتا نہیں ہے, ہر خطا کے اوپر تمہیں سزا نہیں دیتا ہے, کوئی سزائیں معاف بھی کرتا رہتا ہے, عفو و درگزر سے بھی کام لیتا ہے,
بہت متحمل اور حلیم بھی ہے, بہت رحیم اور غفور بھی ہے اور کریم بھی ہے. لیکن یہ کہ یہ جان لو کہ ایک مصیبت وہ ہے جو تمہاری اپنی پیدا کر دی ہے, بما کسبت ایدیکم, تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی. یہ کون سی خود کردہ, یہ در حقیقت ہے اجتماعی نظام جو انسان بناتا ہے. اس اجتماعی نظام کو غلط کر کے اگر اس نے اپنے لیے مصیبتیں کھڑی کر لی, مصیبت ہے لیکن یہ مصیبت تمہارے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی ہے. تم نے نظام غلط بنایا ہوا ہے, تم نے دولت کی تقسیم غلط کی ہوئی ہے. اللہ نے تو رزق پیدا کر دیا اور سب کے لیے کافی ہے, یہ تم نے کیا ہے کہ ایک طرف کچھ لوگوں کے کھتے بھرے ہوئے ہیں اور ایک طرف کوئی فاقے سے مر رہا ہے. یہ خود کردہ ہے, یہ ہمارا کبھی ہے, یہ تم نے نظام غلط بنایا ہے. یہ جو نظام کے اندر خرابی ہے یہ تمہاری اپنے کرتوت ہیں, تم نے خود نظام کے اندر غلطی رکھی ہوئی ہے, ناانصافی گھولی ہوئی ہے, اس کا زہر گھولا ہوا ہے, یہ تمہارے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے, اور اس کا علاج تمہیں کرنا پڑے گا خود. اور وہ علاج کیا ہوگا؟ اور نظام کو صحیح صحیح قائم کرو, اللہ کا دیا ہوا نظام, نظام عدل و قسط. یہی وجہ ہے کہ سورہ حدید کی جو آخری آیت میں نے پڑھی تھی وہ کیا تھی, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے تو اپنے رسولوں کو بھیجا اس لیے, کتابیں نازل اس لیے کی, لقد ارسلنا رسلنا بالبینات, ہم اپنے رسولوں کو بھیجتے رہے معجزوں کے ساتھ, واضح نشانیوں کے ساتھ. وانزلنا معهم الكتاب والميزان, ان کے ساتھ ہم نے کتاب اتاری, میزان اتاری. یہ سارا کچھ ہم نے کس لیے کیا؟ لیقوم الناس بالقسط, لا, تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں. اب اگر تم نے اس عدل کے نظام کو چھوڑ کر اللہ کے دیے ہوئے نظام کو تج کر تم نے خود اپنا نظام بنا لیا, تو ظاہر بات ہے سرمایہ دار جب نظام بنائے گا تو وہ مزدور کے بارے میں نہیں سوچ سکتا, اسے تو اپنی مصلحتیں نظر آئیں گی, اس کے سامنے تو اپنا نفع ہوگا. جتنا زیادہ سے زیادہ نفع کما لو, جتنا ان مزدوروں کا خون نچوڑ سکو نچوڑ لو. زمیندار نظام بنائے گا تو وہ بےچارے کاشتکار مزارے ہاری اس کی مصلحت نہیں دیکھ سکتا, وہ تو کہے گا مجھے اپنے بچوں کو انگلستان بھیجنا ہے تعلیم کے لیے, مجھے اپنے لیے جو ہے اسلام آباد میں بھی بنگلہ بنانا ہے اور پری میں بھی بنانا ہے, اور پھر مجھے تو ایئر کنڈیشن بنگلے چاہیے ہر جگہ پر. وہ تو اپنے مصلحت کو دیکھے گا, وہ غریب کے ساتھ کیا بیت رہی ہے جو دن رات کی محنت اور مشقت کر رہا ہے, جس نے ہل چلایا ہے, جس نے بیج ڈالا ہے, جس نے پانی دیا ہے, جس نے فصل کی دیکھ بھال کی ہے, جس نے پھر فصل کاٹی ہے, اس کے لیے تو بمشکل دو وقت کا گزارا, وہ بھی بمشکل. اور اس کے علاوہ نہ اس کے بچے کے لیے علاج معالجے کی کوئی سہولت ہے, نہ اس کی اولاد کے لیے تعلیم کی کوئی کا بندوبست ہے, لیکن یہ کہ اسی کی محنت کے نتیجے میں عیش اڑا رہا ہے وہ زمیندار اور جاگیردار, ان کے محل ہیں, ایئر کنڈیشن ہیں, ان کے بچے انگلستان اور امریکہ میں تعلیم حاصل کرتے ہیں, اب آگے بڑھ کر انہوں نے کارخانے دار بھی وہ بن گئے, وہی لوگ ہیں کہ جو بالا تعلیم حاصل وہ کرتے تھے وہی بیوروکریٹس بنتے ہیں, انہیں میں بڑے بڑے افسر آئیں گے. عام آدمی جو ہے وہ تو شاذ نکل آتے ہیں, کچھ لوگ بہت ذہین بچے بھی ہوتے ہیں, غربا کے بچے بھی ہوتے ہیں, کبھی کبھی نکل آتے ہیں, لیکن وہ تو کوئی ایک دو دانے ہوں گے ایسے جو بہت ہی انتہائی طور پر غیر معمولی طور پر ذہین ہو. عام بچہ کہاں کرے گا, کیسے جائے گا؟ لہذا وہ پیچھے رہ جائے گا, وہ جونیئر کلرک ہوگا یا بہت تیر مارے گا سینئر کلرک ہو جائے گا, اپر گریڈ کلرک ہو جائے گا, لوور گریڈ کلرک سے بڑھ کر. اللہ اللہ خیر صلی اللہ, یہ کمشنر کون ہوں گے, ڈپٹی کمشنر کون ہوں گے, یہ تو ظاہر بات ہے اسی, سیکرٹری کون ہوں گے, یہ 22 گریڈ والے کون ہوں گے, 21 گریڈ والے کون ہوں گے, ان کی اکثریت انہی لوگوں میں سے ہوگی. اس حوالے سے یہ جو غلطی, یہ جو دکھ ہے, یہ دکھ تمہارا اپنا پیدا کرتا ہے, اور خود کردہ رہا علاج نہیں, اس کا علاج اور کچھ نہیں ہے جب تک کہ تم خود اپنے طرز عمل کو نہیں بدلو گے. اب یہ جو دکھ ہے میں اس میں سے چند کو آپ کے سامنے گنوانا چاہتا ہوں. دیکھیے سب سے پہلا دکھ جو دنیا میں انسان نے خود پیدا کیا سماجی سطح پر, یہ پیدائشی طور پر نیچ ہے اور یہ پیدائشی طور پر اونچا ہے, یہ مسلی ہے اور یہ سید ہے. ہمارے ہاں تو پھر بھی اللہ کا فضل ہے کہ اتنا زیادہ فرق و تفاوت نہیں, ہندوؤں میں یہ شدر ہے اور یہ برہمن ہے,
इल्म हासिल करना ब्राह्मण का हक है, शूद्र का हक ही नहीं है। और शूद्र के कान में अगर अश्लोक भी पड़ जाए कहीं बगैर इरादे के, कहीं जा रहा था और कहीं गीता के अश्लोक हो रहे थे, उसने सुन लिए, तो उसकी सजा क्या है? सीसा जो है उसको पिघलाकर और वो उसके कान में डाल दिया जाए ताकि समाज ही खत्म हो जाए। दुनिया में ये किसने किया भाई? ये खुद इंसान ने किया। ये जुल्म इंसान अपने ऊपर ढा रहा है, ये ऊंच नीच उसने खुद बनाई है। हमारे यहां भी है, उतनी नहीं है, है। मुसल्ली का क्या मुकाम है आपके माशरे में? सैयद कुछ भी हो, बदमाश हो, जानी हो, सैयद है, उसे तो झुककर उसके गोड़े को हाथ लगाएंगे। लेकिन ये कि दूसरा शख्स जो है मुसल्ली, कितना ही नेक हो, भला हो, पारसा हो, वो बराबर जो है चारपाई पर भी बैठने का हकदार नहीं। ये सारी ऊंच नीच हमने पैदा, अल्लाह ने नहीं किया था। अल्लाह ने तो तमाम इंसानों को मसावी पैदा किया। अल्लाह के रसूल ये फरमा कर गए, ला फज़ल लिअरबीयिन अला अजमीयिन वला लिअजमीयिन अला अरबीयिन वला लिअहमरा अला अस्वदा वला लिअस्वदा अला अहमरा इल्ला बित्तक्वा कुल्लुकुम बनू आदम व आदम मिन तुराब। देखो, किसी अरब को किसी अजमी पर फजीलत नहीं है, किसी अजमी को किसी अरब पर कोई फजीलत नहीं है, किसी गोरे को किसी काले पर फजीलत नहीं है, किसी काले को किसी गोरे पर फजीलत नहीं है, इल्ला बित्तक्वा। ये अगर फजीलत है तक्वा, कौन खुदा तरस ज्यादा है, किसके अखलाक ज्यादा बुलंद है, कौन नेक और पारसा ज्यादा है, कौन लोगों की खिदमत ज्यादा करता है, उसके एतबार से दर्जा बुलंद होगा। पैदाइशी तौर पर तमाम इंसान बिल्कुल मसावी है। फिर हमारे माशरे में जो जुल्म होता है, दो तबकात हैं जो हजरत सूरह निसा पढ़ते हैं, उसमें सबसे पहले दो तबकात जो के गिरे हुए थे उस माशरे में और आज भी गिरे हुए, एक यतीम और एक औरत। इन दोनों के लिए इब्तदाई से सूरह निसा के अंदर जो है आकाम आए तो इनके बारे में आए। यतीमों को उनका माल हड़प कर जाना, उनको धक्के देना, अरायत अल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फज़ालिका अल्लज़ी यदउ अल्यतीम वला यहुद्दु अला ताअमिल मिस्कीन। तुमने कभी गौर किया उस शख्स पर जो के जजा और सजा का मुनकिर है? वही है कि जो यतीम को धक्के देता है। यतीमों पर जुल्म होता है, वो आपके माशरे में पिसते हैं, पिटते हैं, उनका कोई वाली वारिस नहीं, उनकी तरफ से कोई पूछने वाला नहीं, कोई बोलने वाला नहीं। और फिर यह कि अगर उसका बाप को माल छोड़ गया है तो वो चचा खा जाएंगे, कोई और वली खा जाएंगे, खत्म कर देंगे, हड़प कर जाएंगे। जिस पर कुरान मजीद कहता है कि इन लजीना याकुलूना अमवाल यतामा जुल्मन इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा। यकीनन वो लोग जो यतीमों का माल नाहक हड़प करते हैं, वो अपने पेटों में आग के अंगारे भर रहे हैं। बस यसलौन सईरा। और यहां तो दुनिया में जो आग के अंगारे हैं वो महसूस नहीं हो रहे, आखिरत में एक तरफ वो आग के अंगारे जाहिर हो जाएंगे जो अंदर से जलाएंगे और एक तरफ जहन्नम की आग बाहर से जलाएगी। ये दो तरफा जलन जो है इनको बर्दाश्त करनी पड़ेगी। जाहिर बात है ये हमारा अपना किया हुआ है, ये अल्लाह की तरफ से नहीं है, ये हमने निदाम गलत बनाया है, हमने अतवार अपने बुरे कर लिए। और दूसरा तबका खवातीन का, औरतों का। सबसे बड़ा जुल्म इस माशरे में क्या है? जो बचपन ही से एहसासात के ऊपर एक बोझ बन जाता है बच्चियों के, कि बेटे को अफजल समझते हैं, बेटी को जो है घटिया समझते हैं। इस कदर ना इंसाफी, इस कदर ना इंसाफी। उसी बाप के नुतफे से बेटा भी है और बेटी भी है, उसी माँ के रहम में बेटे ने भी परवरिश पाई है, बेटी ने भी परवरिश। बाज़ुकुम मिन बाज़, कुरान कहता है तुम सब एक दूसरे में से हो, कोई फफजल नहीं, कोई घटिया नहीं। अल्लाह ताला ने, अल्लाह के नबी ने किसी बेटे की परवरिश पर कोई अजर सवाब नहीं बताया। हाँ, दो या तीन बेटियों को पाल पोस कर, तहजीब सिखाकर, फिर उनकी शादी करके उनके घरों में पहुंचा दिया, जन्नत की जमानत अल्लाह ताला दे रहा है। और सबसे बड़ी बात यह कि सबसे ज्यादा महबूब इंसान हबीबुल्लाह मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मोहम्मद को अल्लाह ने बेटे नहीं दिए, दिए भी तो ले लिए, बेटियां दी, चार बेटियां दी। और कितनी मोहब्बत करते थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियों से, खासतौर पर हजरत फातिमा से, वो तो आप सीरत में पढ़िए कितनी मोहब्बत, किस कदर मोहब्बत। सबसे छोटी थी शायद इसलिए। बहरहाल पहली बात तो यह, बचपन ही से वो दावा पढ़ना शुरू हो जाता है बच्चियों के जहनों पर कि हमको घटियां हैं, हमारे भाई बढ़िया हैं, हमारे वालदेन जो है उनसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं, हमसे नहीं करते हैं।
फिर शादी में अक्सर और बेशतर लड़कियों की मर्जी का कोई ख्याल नहीं किया जाता। यह जुल्म है जो हम कर रहे हैं। लड़की की मर्जी के बगैर, उसके इज्जत के बगैर, उसकी इजाजत के बगैर कोई शादी नहीं हो सकती। जबरदस्ती वो भेड़ बकरियां नहीं है कि जिसके हाथ चाह आपने बेच दिया। माजल्ला सुमा माजल्ला सुमा माजल्ला। यह जरूर है कवारी बेटी है तो ससुर आपने पूछा और वो खामोश नहीं, बस ये भी काफी है। अलबत्ता यह कि अगर कोई सैयबा है जिसने पहले निकाह हो गया था, बेवा हो गई, या पहले शादी थी, एक खुला ले ली, तलाक ले ली, या तलाक हो गई, उसको तो कहना पड़ेगा कि हाँ मुझे कोई एतराज नहीं है अगर मेरी फलां शख्स से शादी कर दी जाए, उसके बगैर निकाह हो नहीं सकता। फिर इन सब के ऊपर सबसे बड़ा सबसे बड़ा सबसे बड़ा जुल्म, ये तो अल्लाह ताला आपको तौफीक दे तो दूसरा रुकू सूरह निसा का पढ़े। कितनी ताकीद के साथ अहकाम आए हैं विरासत के। विरासत मिम्मा कल्ला मिन्हो ओ कसुर, चाहे ज्यादा माल किसी ने छोड़ा हो, चाहे थोड़ा सा छोड़ा हो, लेकिन विरासत के अहकाम जो है उनको नाफिज करना होगा। नसीबम मफरूगा, ये अल्लाह की तरफ से हिस्से हैं जो मुकर्र कर दिए गए हैं। लेकिन हमारे माशरे में कौन है जो बेटियों को देने को तैयार हो और बहनों को देने को तैयार हो? मुझे तो हैरत हुई थी मालाकंड में, आपको मालूम होगा एक दफा बड़ी तहरीक चली थी शरीयत के निफाज की। मौलवी सूफी मोहम्मद साहब बड़े नेक आदमी हैं, बहुत इसमें कोई शक नहीं, 80,000 का मजमा लेकर जुलूस लेकर वो चल पड़े थे इस्लामाबाद की तरफ। जैसे अभी अकरम आवान साहब ने धमकी दी थी कि 3 लाख मेरे पास हैं, लेकिन वो 3 लाख में से वो तो उनके यहां जमा जो हुए मुश्किल 5 से 6 हजार आदमी जमा हुआ था कुल। लेकिन ये तो 80,000 को मालाकंड से लेकर और दरिया अटक तक तो पहुंच गया था अल्लाह का बंदा, 80,000 का काफला वहां रोका गया। लेकिन उनसे भी जब मैंने जाकर बात की कि मौलाना शरीयत आप नाफिज करवाना चाहते हैं, लेकिन क्या आप बच्चियों को भी विरासत का हक देने को तैयार हैं? क्या नहीं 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 नहीं, ये तो रिवाज का मामला है। मैंने कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अगर ये रिवाज का मामला है तो बाकी चीजें भी रिवाज की है, फिर शरीयत बदल चुकी है, अब शरीयत का रिवाज नहीं रहा, सारी शरीयत छोड़ दीजिए आप। लेकिन उनकी नेकी की बात है ये कि पहले तवज्जो कभी उनकी अदब नहीं हुई, लेकिन मेरी ये बात जो है उनको लग गई उनके दिल को। अगली मरतबा जब उनसे मिलने गया तो उनका कि अब मैंने बैत लेनी शुरू की है लोगों से कि वो अपनी बेटियों को भी हक देंगे, विरासत के अंदर तकसीम करके देंगे हिस्सा। लेकिन ये कि उस वक्त तक उन्होंने कहा था, अभी कुल 28 आदमियों ने बैत की है, वो 80,000 से बैत ये लेनी आसान काम नहीं है। 80,000 को जोश दिलाकर शरीयत के नाम पर लाकर टकरा देना ये आसान काम है, लेकिन 80,000 से ये बैत लेना कि पूरे शरीयत पर अमल करेंगे ये बहुत मुश्किल है। यही तो वजह है हमारा काफिला अगर सुस्त गाम है तो क्यों है? हम ये कहते हैं कि पहले मैदान में आने से पहले पहले अपनी जात पर, अपने घर में दीन नाफिज करो, फिर बाहर निकलो, अपनी माश और अपनी माशरत पर इस्लामी शरीयत नाफिज करो, फिर बाहर आकर इस्लाम का नारा लगाने का तुम्हें हक पहुंचता है, वरना नहीं। अगर तुम्हारी अपनी जात पर दीन नाफिज नहीं, चेहरे पर 12 बजे हुए हो, अल्लाह ताला के नबी की सुन्नत का कहीं आसार दूर दूर तक नजर ना आ रहे हो, रोजाना फावड़ा चला रहा हो आदमी नबी की सुन्नत के ऊपर शेव कर रहा हो, और फिर वो कहे मैं इस्लाम चाहता हूं, भाई अल्लाह के बंदे पहले जरा ये कमी पूरी कर ले। और अगर तेरे कारोबार में कोई हराम शय है, तेरी माश में कोई हराम शय है, कोई सूदी मामला किया हो, खत्म कर इसको अल्लाह के बंदे, बैंक की सर्विस कर रहा है छोड़ इसको, अगर ये काम कर लो, बेपर्दगी इख्तियार की हुई है, अल्लाह ने तो पर्दा सिखाया है, अल्लाह के नबी ने पर्दा सिखाया है, शरीयत इस्लामी ने पर्दा रखा है, मर्दों और औरतों का इख्तलात पसंद नहीं है, इस पर अमल करो, फिर आना मैदान में, फिर दूसरों की गलती जो है बताना उसको कि ये तुम गलत कर रहे हो, मुशर्रफ तुम ये कर रहे हो गलत कर रहे हो, फलां तुम ये कर रहे हो गलत कर रहे हो, नवाज शरीफ तुम ये कर रहे हो गलत कर रहे हो। लेकिन यह है कि इससे पहले अपने ऊपर, इसीलिए मैंने आपको बता दिया वो वाकया कि उन्होंने बताया, बाद में और भी आ गए होंगे इंशाल्लाह, मुझे उम्मीद है। लेकिन जब मैं मिला था तो उन्होंने कहा था अभी सिर्फ 28 आदमियों ने बैठ की। बहरहाल औरतों का एक हक है जो हुजूर ने बयान फरमाया और कुरान मजीद ने बयान किया, आशरूहुन्ना बिल मारूफ,
औरत का इकराम हो, बेटी की हैसियत से भी, बहन की हैसियत से भी, बीवी की हैसियत से भी, और मां की हैसियत से तो समझो कि जन्नत जो है वो मां के कदमों तले। अल जन्नतो ताहता अक्दामिल उम्महात, फरमान है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। लिहाजा इकराम, औरत का इकराम, औरत की इज्जत, बेटी की हैसियत से भी, बहन की हैसियत से भी, बीवी की हैसियत से भी और मां की हैसियत से भी। आशरुहुन्न बिल मारूफ, अपनी बीवियों के साथ रहो भले तरीके पर, नेक तरीके पर, अच्छे तरीके पर। हुजूर ने यहां तक फरमाया खियारुकुम खियारुकुम ले अहलीकुम वाना खैरुकुम ले अहली। देखो मुसलमानों, ऐ मेरे साहबियों, तुम में से बेहतर लोग वो हैं जो अपने घर वालों के हक में बेहतर हैं, नरमी करते हैं। औरत के बारे में ये भी फरमाया, एक मरतबा सवारी तेज दौड़ा रहे थे जो भी ऊंट को लेके जाने वाले थे, जबकि हौदज में कुछ खवातीन सवार थी। हुजूर ने फरमाया देखो ना ये नगीने हैं जो सवार हैं, इनको ज्यादा धक्के ना लगवाओ तेज तेज ऊंट चलाकर, उनके साथ नरमी हो, उनके साथ नेकी की जाए, उनके एहसासात का ख्याल रखा जाए, उनके साथ ज्यादती ना हो, मारपीट का क्या सवाल, माज़ अल्लाह सुब्ह माज़ अल्लाह। उनके साथ जो है आशरुहुन्न बिल मारूफ, भले तरीके पर गुजारा करो। यहां तक फरमाया हो सकता है कि किसी वजह से तुम्हारी बीवी जो है तुम्हारी निगाहों से गिर जाए, अब आपके दिल में उतनी मोहब्बत नहीं रही, लेकिन अल्लाह फरमाता है देखो हो सकता है कि उसमें कोई पहलू ऐसा हो, तलाश करो, कोई पहलू ऐसा हो बेहतरी का कि जिसकी वजह से तलाश करके उसको अपनी निगाहों में मरकूज कर लो, ताकि उसके तुम्हारे दिल में उसके लिए मोहब्बत दोबारा असर न हो, उस पहलू की वजह से जो तुम्हारी निगाह से ओझल था। वो अच्छाई उसमें है, सीरत की अच्छाई है, सूरत बहुत अच्छी नहीं, अल्लाह ने सीरत अच्छी दे दी है, जो कुछ दिया, जो अच्छाई है, जो भलाई है, उसको तलाश करो और निगाह को वहां पर जमाओ, ताकि तुम उनके साथ अच्छा सलूक कर सको। इससे आगे आइए, माशी मैदान है सबसे ज्यादा सख्त और सबसे ज्यादा कठिन और सबसे ज्यादा जालिमाना निजाम। इसमें सबसे बड़ा जुल्म जो हमारे पाकिस्तान में है वो ये जमींदारी, गैर हाजिर जमींदारी और ये जागीरदारी। मेहनत करे किसान मजदूर हारी, ऐश करे जागीरदार जमींदार, ये इससे बड़ा जुल्म और कोई नहीं हो सकता। और चूंकि हमारी मईशत बुनियादी तौर पर जरी मईशत है, हमारा तो ज्यादातर जो आबादी का तबका है वो काश्तकार है, लिहाजा सबसे बड़ा जुल्म जो हो रहा है वो दर हकीकत ये जमींदारी, गैर हाजिर जमींदारी और जागीरदारी। अब इसमें समझ लीजिए इस बात को अच्छी तरह, कितना बड़ा जुल्म है। एक शख्स खुद शहर में रह रहा है लाहौर में, सारी सहूलतें उसे हासिल है, कितनी सहूलत होती है, टूटी खोली और पानी आ रहा। देहात में जाके बेचारे काश्तकार को मालूम हो सकता है कहीं से दूर से पानी खींच कर लाना पड़ता हो किसी कुएं से, कहां उसे यह सहूलत है कि टूटी का कांड मरोड़ा और पानी हाजिर, कहां यह सहूलत है कि बिजली का बटन ऊपर से नीचे किया और मुक्का रोशन हो गया। यह सारी सहूलतें भी ले रहा है और वो तनख्वाह भी ले रहा है कोई, या कोई कारोबार भी कर रहा है, और एक जमीन उसके पास है फला जिले में, मेरा रकबा है, उस रकबे पर जो काश्त कर रहा है आकर उसकी उसकी कमाई में से, उसकी फसल में से आधा बटा कर ले जाता है, क्या हक पहुंचता है उसे। यह मुजारियत जो हमारे यहां जिसको जायज करार दे दिया गया, यह दौरे मुलुकियत में जायज करार दिया गया। बादशाहत जो है वो चलती थी जैसे आपने कल खजूरा देखा है ना, उसके बहुत सी टांगे होती है, कल खजूरे की कितने पांव होते हैं, सैकड़ों, ऐसे बादशाहों के ये पांव होते थे जागीरदार, 3000 मनसबदार, 5000 मनसबदार, 20000 मनसबदार, 30000 मनसबदार, ये जागीरदार, बड़े बड़े इलाके उनके पास है। अब जाहिर बात है कि वो खुद तो काश्त नहीं कर सकते ना, उन्हें तो मुजारे चाहिए, लिहाजा मुजारे के जायज होने का फतवा दिया गया। जब इस्लाम में बादशाहत आ गई, मलूकियत आ गई और जागीरदारी आ गई, जो मलूकियत के पांव है वो कंसले की तरह, कल खजूरे की तरह उसके पांव है, तो वो तो जागीरदार है। ये है जिसकी वजह से इमाम अबू हनीफा ने कहा मुजारियत हराम है, जिसकी जमीन है वो काश्त करे, या हुजूर की हदीस है कि चाहे अपने भाई को दे दे तो एक दाना लेने का हकदार नहीं। अगर तो तुम्हारा कोई और जरिया माश नहीं है तो ठीक है, जाओ काश्त करो,
तुम्हारा कोई और जरिया माश है, तुम्हारा कारोबार है, तुम्हारी दुकान चल रही है, तुम मुलाजमत में हो, तुम्हें तनख्वाहें मिल रही है, तुम्हारा प्रोविडेंट फंड भी जमा हो रहा है, तुम्हें तो तुम्हारे रिटायरमेंट के बाद वो पेंशन भी मिल जाएगी, और उसके साथ साथ तुमने ये जुल्म करवा रखा हुआ। जमीन अगर है या तो जाओ काश करो, वरना यह कि इस जमीन को दे दो अपने किसी भाई को, मिल्कियत तुम्हारी रहेगी, काश वो करेगा तो जो फसल होगी उसकी बर्दाश्त भी वही करेगा, वही लेकर जाएगा। यह फतवा है इमाम आजम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का, यही फतवा है इमाम मालिक इमाम दारुल हिजरा इमाम मदीना इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का, दोनों का फतवा ये। और अजीम तरीन यही दो है, अव्वलीन भी यही दो है, अजीम तरीन भी यही दो है। इमाम शाफी भी शागिर्द है इमाम मालिक के, इमाम अहमद इब्ने हंबल शागिर्द है इमाम शाफी के। टॉप टॉप पर कौन है? इमाम अबू हनीफा, उनके शागिर्दों में काजी अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद इमाम जुफर। इधर इमाम मालिक, उनके शागिर्दों में फिर इमाम शाफी, फिर उनके शागिर्द इमाम अहमद इब्ने हंबल। टॉप पर दोनों ये कह रहे हैं कि हराम मुजारत हराम, जिसकी जमीन है खुद काश्त करे। यहां यह है कि खुद काश्त नहीं कर सकता तो अपने भाई को दे दे, बस ठीक है, उसमें से कोई हिस्सा लेने का वो हकदार नहीं है। जो मेहनत करे, जो खून पसीना अपना लगाए, वही उससे सारी जो है आमदनी उसको हासिल होनी चाहिए। ये मुझे हाल ही में, ये आपके इल्म में होना चाहिए, ये फतवा दिया है काजी अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद ने, मुजारत हलाल है, जायज है। शर्तें लगाई उन्होंने कि बीज भी जमींदार दे, कोई जानवर वगैरह है तो वो भी जमींदार का हो, अगर कोई ट्रैक्टर है तो उसकी भी पेमेंट जो है जमींदार करे। ये है शर्तें, यानी उसका कोशिश की है कि इस जागीरदारी का डंक जो है कम हो जाए, इस मुजारत के अंदर जो मजर्रत है वो कम हो जाए। लेकिन ये कि असलन उसे जायज करार दे दिया, हमारे यहां कौन कद शर्तों को कौन देखता है, आदाब को कौन देखता है, कवायद और जवाबित को कौन, हनीयन वरिया जैसे कि मां का दूध पीते हैं ऐसे ही ये मुजारत की जो आमदनी है उसको खा रहे। हराम है, हराम है, हराम है। हाल ही में अभी मुलाकात हुई मेरी मौलाना जाहिदुर राशिदी साहब आपके बहुत करीब गुजरांवाले में, जो उसकी सबसे बड़ी मस्जिद है, उसके खतीब हैं। उन्होंने बताया मुल्ला अली कारी ने भी ये लिखा, जो बहुत बाद के हनफी जो है वो फकीह है, कि दलाइल तो वही है जो इमाम अबू हनीफा ने दिए हैं, दलाइल तो उनके साथ है लेकिन मसलहत है जो जिसके तहत ये फतवा दिया गया। यहां तक के मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी के साथ दस्ते रास समझ लीजिए, जफर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैहिमा, उन्होंने भी ये लिखा है कि दलाइल तो इमाम साहबी की राय के हक में जाते हैं, लेकिन यह कि हमारे यहां तकलीद का ऐसा एक कलादा गर्दनों में डाल लिया गया है, क्योंकि हमारे बुजुर्गों ने फतवा दे दिया, काजी अबू यूसुफ ने इमाम और काजी और इमाम मोहम्मद ने, लिहाजा फतवा तो उसी पर चलेगा। मैंने उनसे बात की उनका डटकर, मैंने कहा मैदान में आइए ना, काम कीजिए, जब तक यह मुजारत खत्म नहीं होती है, जब तक जागीरदारी और जमींदारी खत्म नहीं होती है, इस मुल्क में कोई सियासत सही आ ही नहीं सकती। ये सियासत तो वडेरों का, जागीरदारों का, बड़े बड़े जमींदारों का खेल है। यह आपने पता नहीं नाम सुना है कि नहीं, म्यूजिकल चेयर्स गेम, ये होता है इनका, खेलने वालों का, बहुत ज्यादा दौलत वाले जो है उनका खेल है। उनको काम तो कोई करना नहीं होता, जागीरदार है उसे को काम करना, वो बैठकर एक क्लब बना रखी है, ये पार्लियामेंट क्या है, क्लब है, वहां बैठ के वो अपना वक्त गुजारी करते हैं। ये पॉइंट ऑफ ऑर्डर आ गया है, और ये जो है हमारी जो है हमारी हुकूक जो है प्रिविलेज मोशन आ गई है, वो तो करते नहीं गुफ्तगू बैठकर। तो ये जान लीजिए कि जुल्म, ये जुल्म किसने किया है, ये खुद करदा है, ये हमने इस निजाम को बर्दाश्त किया हुआ है। जब तक हम नहीं उठेंगे ये निजाम खत्म नहीं होगा। खुद करदा का इलाज खुद ही करना होगा, ये गलत निजाम जो चला आ रहा है, जब तक इसको हम बदलेंगे नहीं, इसको खत्म नहीं करेंगे, उस वक्त तक ये जुल्म कैसे खत्म होगा। इससे आगे आइए, एक है कारखानेदार, कारखानेदार को और मजदूर को आपने छोड़ दिया कि बाहम तय करें। कारखानेदार कहता मैं तो साहब आपको 15 रुपए दूंगा, काम करना है तो करें, नहीं करते तो ना करें। आपने ज्यादा से ज्यादा यह किया कि नहीं ये वेज बहुत कम है, आपने एक यूनियन बना ली, कुछ हड़ताल कर दी। अच्छा हड़ताल कर दी, 10 दिन की हड़ताल के बाद गरीब मजदूर का तो बच्चा हो सकता है भूखा मरने लगे,
कारखानेदार की सेहत पे कोई असर पड़ेगा? उसमें लाखों हैं, करोड़ों हैं, उसकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता। लिहाजा ये जुल्म है। इस जुल्म का इलाज क्या है? अगर यह जमानत रियासत की तरफ से हो, हुकूमत की तरफ से, कि अगर तुम्हें तुम्हारी मुनासिब मजदूरी नहीं मिलती मत करो काम, लेकिन तुम्हारे बच्चे को भूखा हम नहीं मरने देंगे, तुम्हें सबसिस्टेंस अलाउंस देंगे, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस देंगे, हम ज़कात का निजाम कायम करेंगे जिसके तहत के अंडर राइट कर देंगे, तय कर देंगे, लिख देंगे कि हर शहरी की बुनियादी जरूरियात की किफालत रियासत के जिम्मे है। अब अगर ऐसा है तो एक आदमी पांव जमाकर बात करेगा ना कारखानेदार के साथ। एक एम्प्लॉय जो है एम्प्लॉयर से बात करेगा पांव जमाकर, जनाब आप मुझे तनख्वाह कम दे रहे हैं, मैं काम नहीं करूंगा। लेकिन अब क्या है, जनाब आप मुझे तनख्वाह कम दे रहे हैं, मैं काम नहीं करूंगा। मालिक कहते जाओ दफा हो जाओ। फिर वो क्या कहता है, अच्छा जी मैं इसी तनख्वाह पे काम करूंगा, उसका तो कोई फायदा, इसी की जाए कहां। वो मार्केट में तो सरमायादारों का गठजोड़ है, उन्होंने कार्टल्स बना रखे हैं, वो तो जाहिर बात है कि वो वेज नहीं बढ़ाएंगे। इल्ला ये कि मजदूर की पोजीशन ऐसी हो कि वो भी डटकर खड़ा हो जाए। अब वो डटकर खड़ा कब होगा, जब उसको जमानत मिली हुई हो रियासत की तरफ से, हुकूमत की तरफ से, कि अगर तुम्हारे पास जॉब नहीं होगा, काम नहीं होगा, तुम्हारे पास कोई मजदूरी नहीं होगी, तो तुम्हें इतना वजीफा तो हर महीने मिलता रहेगा जिससे तुम और तुम्हारे अहलो आयाल जो है वो कम से कम जिंदा रह सको। फिर खड़े होकर बात कर सकता है मजदूर, फिर सही सही जो है उनके दरमियान मुआहदा होगा तो वो मुनसिफाना होगा, आदिलाना होगा। जब तक ये नहीं है, और ये निजाम कैसे होगा, जब तक कि ज़कात का निजाम कायम ना किया जाए। अब ज़कात का भी एक निजाम तो वो था जो बदनाम करने के लिए ज़कात को ज़ियाउल हक साहब ने नाफिज किया, वो तो बदनामी है। वो तो सूद का कमीशन है कि सूद में आपको अगर 6% मिलता था तो 2.5% उन्होंने काट लिया, 4.5-3.5% आपको दे दिए, तो सूद में से हिस्सा ले लिया है ना। सूद को हराम करें और जकात पूरे माल पर, सारे तिजारती अम्वाल पर माल जकात ले। आपकी दुकान में जनाब 10 लाख का माल पड़ा हुआ है, 2.5% के हिसाब से दे दीजिए कितना मने काउंट आप कर लीजिएगा। कोई एक है स्टॉकिस्ट, आपके गोदाम में इतना स्टॉक पड़ा हुआ है, इतनी मालियत का 2.5% दीजिए, तुम्हारी इतनी भेड़े बकरियां हैं, इतनी भेड़े इतनी बकरियां निकाल दो। जब तक के तमाम अमवाल में से जकात न लीजिए, क्या कि बैंक के अंदर जो जमा है उस पर से जकात काट ली, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, नाम उसका जकात रखा और खैरात का एक निजाम बना दिया। कुछ खैरात और कुछ सियासी जो है अपना हथकंडा कि वो उनके नाजमीन जकात जो बन रहे हैं और जकात काउंसिलें बन रही है, वो सब कौन है जो हमारे सियासी तौर पर हमारे साथी हैं, हमारे वर्कर्स हैं, और फिर जितने गबन हुए हैं और जितना उसके अंदर मिस अप्रोप्रिएशन, सबको मालूम है हमारे माशरे में आखिर अगर हुकूमत के जितने महासिल हैं वो गबन होते हैं तो जकात का क्यों नहीं गबन होगा? जकात को आसमान से उतरी है, बल्कि जकात में से गबन करना तो आसान है, इसलिए कि सूद में से काटा हुआ है, उसमें तो इंसान जो है वो बुरा भी महसूस नहीं करेगा कि ये तो सूद है, लानत है, अगर इसको मैंने कुछ हजम कर लिया तो क्या हो गया। जब तक कि ये दो निजाम नहीं आएंगे, और तीसरे ये कि सूद के जरिए से, जब तक कि ये जुल्म, सूद का नतीजा क्या निकलता है, असल में हमारे आम आदमी समझते हैं सूद कि अच्छा है जी, क्या है, एक आदमी ने पैसे जमा कराए हैं, अब उसे हर महीने इतना पैसा मिल रहा है। आम आदमी भी हमारे यहां ये जो पठानों वाला सूद है, ये जो सूद खोर गांव में बैठे हुए हैं जो बहुत बड़ी शराह के ऊपर सूद देते हैं और खून चूस जाते हैं लोगों का और उनके किसी तरीके से कर्जे खत्म, उनको तो सभी बुरा कहते हैं। कोई एक आदमी भी आपको नहीं मिलेगा कि उनके लिए कलमा खैर कहे, उनके लिए किसी नरमी का या उनके लिए किसी भी आसानी का कोई मुतालबा करे। अलबत्ता ये जो बड़ा सूद है, बैंक का सूद, कारोबारी सूद, इसकी शनाख्त लोगों पर वासे नहीं है। ये एक बहुत बड़े पैमाने पर ये बुराई जो है आपको इंडिविजुअल पर नहीं नजर आ रही। इंडिविजुअल तो बज़ाहिर समझता है एक फर्द, भाई ठीक है मुझे दुकान के लिए मुझे कर्ज चाहिए था, मुझे कर्ज मिल गया, मैं अपना कारोबार कर रहा हूं, तो मैं जो कमाई कर रहा हूं उसमें से बैंक को भी हिस्सा दे रहा हूं अपना उसका सूद का, इसमें क्या खराबी हो गई? इसकी खराबी समझ में आती जब आपको मालूम हो इसी सूद के जरिए से दुनिया में इस वक्त एक छोटी सी अकलियत है, कुल 1 करोड़ या 1.25 करोड़ यहूदी,
और पूरी दुनिया की दौलत के ऊपर काबिज होकर बैठ गए। ये सारा वो बैंकिंग निजाम जो यहूदियों ने बनाया, या IMF वर्ल्ड बैंक जिसके हम इस वक्त गुलाम बनकर रह गए। हमारा चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर उसे कहे या चीफ एग्जीक्यूटिव कहे, हमारा तो हुक्मरान है, हमारा बादशाह इस वक्त। और वो बादशाह सलामत कहते हैं कि IMF और वर्ल्ड बैंक के लोगों के गोडे हमें पकड़ने पड़ते हैं, गोडे गिट्टे, क्यों? हम गुलाम है उनके और हम जकड़े हुए उस सूद के अंदर। पूरी दुनिया को यहूदी सूद खोरों ने दर हकीकत अपने शिकंजे में जो जकड़ा है, जिस तरीके से कि इनको अपने अंदर एक अपने पूरे हथकंडों के अंदर जो बांध के रख दिया है, ये सूद के जरिए से। और उसका नतीजा क्या निकलता है, देखिए, अमरीका में कहते हैं बड़ी जमहूरियत है, लोग वोट देते हैं, लेकिन हकीकत अगर लोग जानते हो कि देवे इस्तिमदाद जमहूरी कबा में पाए को, तू समझता है ये आजादी की है नीलम परी? हमने खुद शाही को पहनाया है जमहूरी लिबास, जब जरा आदम हुआ है खुद शनासो खुद निगर। अब अमरीका में असल में क्या है, अमरीका में कैपिटलिस्ट का निजाम है। यह हुकूमत किसकी है, सरमायेदारों की है। जो करोड़पति ना हो वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता, और करोड़पति जो है अपने पैसे की बदौलत वो सहाफियों को खरीद लेगा, टेलीविजन चैनल्स खरीद लेगा, वो लोगों के जहनों पर छा जाएगा, आ जाएगा। ये गवर्नमेंट ऑफ द कैपिटलिस्ट है, नॉट अवाम। ये धोखा है, फरेब है सरमायेदारों का। वहां वो जागीरदार उस तरह के नहीं है, सरमायेदार है। वहां जागीरदारी की वो हैसियत नहीं रही, इसलिए कि उनके तहत आदमी नहीं होते। वो तो अगर बड़े बड़े रेंच हैं, बड़े बड़े अगर फॉर्म है, तो वहां भी आपको मालूम है कि चूंकि मशीनों के जरिए से बुआई भी हो रही है और हल भी चल रहा है मशीनों से, बुआई भी मशीनों से, कटाई भी मशीनों से, तो ज्यादा इंसान की जरूरत ही नहीं रही। लिहाजा वो सियासी निजाम वो नहीं है जो यहां का है, लेकिन वो जमींदार भी वहां का कैपिटलिस्ट है, निजाम कैपिटलिस्ट का है। तो दर हकीकत ये डेमोक्रेसी जो है, इसे जो कहते हैं गवर्नमेंट ऑफ द पीपल बाय फॉर द पीपल, नहीं नहीं, गवर्नमेंट ऑफ द कैपिटलिस्ट, सरमायादार की हुकूमत है। और सरमायादार जो है उसने अपनी क्लब बनाई हुई है, बैठा है, पार्लियामेंट है, ये कांग्रेस है, ये सेनेट है, ये सरमायादारों की क्लब है, बाकी आवाम के लिए वहां क्या है। वाकया ये है कि आम आदमी अमरीका का भी ये जरूर है कि बुनियादी जरूरतें मेहनत करके खून पसीना एक करके अपनी वो हासिल कर लेता है, लेकिन बहुत निचली सतह पर है आम आदमी, वहां भी बहुत निचली सतह पर है। और ऐसे लोग हैं मादूदे गिनती वाले जो 40-40, 50-50 बिलियन का एक चेक लिख सकते हैं, वो सब यहूदी है। हाउस ऑफ रॉथचाइल्ड्स, हाउस ऑफ गोल्डस्मिथ्स, ये सिटी बैंक जो यहां भी आ गया है अपनी सारी गंदगियां फैलाने के लिए, सिटी हाउसेज और सिटी कार, ये क्या है? ये जकड़ लेना है आपको, आपको जरा सा धोखा दिया, जाओ जी ले लीजिए कोठी, ले लीजिए, हम आपको कर्ज देते हैं। आप फूल गए, इतनी बड़ी कोठी का मैं मालिक हो गया। अब जब उसका कर्ज देने के चुकाने का मालूम हुआ कि मैं तो गुलाम होकर रह गया हूं, जो कमाऊं वो सारा का सारा उनकी किस्त के अंदर चला जाएगा। और अगर खुदा ना खास्ता कहीं डिफॉल्ट कर गया तो जितना मैंने दिया था वो भी हजम, और मकान वो जब्त करके और नीलाम कर देंगे। अल्लाह अल्लाह, खैर सुन। लेकिन वक्ती तौर पर जरा सा धोखा जो हो जाता हो, देखो इतनी बड़ी कोठी का मैं मालिक हो गया, देखो इतनी लंबी कार मेरे पास आ गई, देखो फला शय मैंने हासिल कर ली, लेकिन उसका नतीजा जो निकलता है वो तो वहां वालों से पूछिए, जिस तरीके से कि वो गुलाम बनकर रह जाते हैं, वो मजदूर बनकर रह जाते हैं। जैसे भट्टों में आपने देखा है, भट्टों में जो मजदूर होते हैं वो बिके हुए होते हैं, वो गुलामों की तरह होते हैं, उनको बल्कि लोग एक दूसरे से खरीद कर लेकर जाते हैं। एक भट्टे वाला आता है और दूसरे भट्टे की जो गुलाम है उनको वो वहां की पेमेंट करके और ले जाता है, वो बिल्कुल उनके सर्स की तरह है, उनके गुलामों की तरह है। ये सारी जो मैंने आपके सामने गिनवाई है, ये दर हकीकत नौ इंसानी को जो तकसीम किया गया, अंग्रेजी में आप कहते हैव और हैव नॉट्स, कुरान ने उसके लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल किया, महरूमीन और मुतरफीन, और इन मुतरफीन की वजह से अल्लाह का अजाब आता रहा दुनिया में। इनके गुलछर्रे अभी बसंत मनाई, किसने मनाई? ये लखपति करोड़पति हैं, इन्होंने ऐश किए हैं, रातों को दीद हराम की है लोगों की, ये बसंत मना रहे हैं, क्या हो रहा है? दर हकीकत ये वही है मुतरफीन। सूरह बनी इसराइल में फरमाया, जब हम ये फैसला कर लेते हैं, वैजा अरदना अन्नोने का करियतन,
امرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليه القول فدمرناها تدميرا. جب ہمارا فیصلہ ہوتا ہے کہ کسی بستی کو کسی علاقے کے لوگوں کو ہلاک کر دیں تو مترفین جو ہیں دولت مند لوگوں کو ہم حکم دے دیتے ہیں, آزادی دے دیتے ہیں, ان کی لگام ڈھیلی کر دیتے ہیں, اس میں فسق و فجور کا بازار گرم کر دیتے ہیں. اور جب پورا فسق و فجور کا بازار گرم ہو جاتا ہے اچانک ہماری پکڑ آتی ہے, دمرناها تدمیرا, ہم اس کو پٹخ کر رکھ دیتے ہیں, ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہیں. یہ مترفین, اور دوسری طرف محرومین, اسی طریقے سے مستضعفین اور مستکبرین. ایک طرف مستکبرین ہے, ہاٹی پیپل, جو کہ پارلیمنٹ میں جاتے ہیں, جو جاتے ہیں سینٹ کے اندر بیٹھتے ہیں, جن کا ایک طبقہ ہے, وہ ایک علیحدہ ہی ہے, ان کی سوسائٹی علیحدہ ہے, ان کے تہوار علیحدہ ہیں. نیو ایئرز نائٹ پر جو کچھ یہ کرتے ہیں بدماشیاں, اس کا ذرا سا آپ کو اندازہ بہرحال دیہات کے رہنے والوں کو نہیں ہے. لاہور اور کراچی کے لوگوں سے پوچھئے کیا ہوتا ہے, اسلام آباد کے لوگوں سے پوچھئے, پشاور اور کوئٹے کے لوگوں سے پوچھئے. یہ سب در حقیقت مستضعفین ایک طرف, مستکبرین دوسری طرف, محرومین ایک طرف اور مترفین ایک طرف. یہ سوسائٹی کو تقسیم کر کے, اور پھر تقسیم کرو اور راج کرو, ڈیوائڈ اینڈ رول. یہ آپس میں ٹکرائیں گے, آپس میں لڑیں گے, تم ان سب کے اوپر حکومت کرو. اب ظاہر بات ہے کہ اس کا علاج میں نے عرض کیا تھا نا کہ پہلے قسم کے دکھ تو وہ ہیں جو من جانب اللہ آتے ہیں, اس کا تو سوائے برداشت کے کوئی مادہ نہیں, کوئی اس کا اور ہمارے پاس چارہ نہیں. لیکن برداشت کا حوصلہ بڑھانے کے لیے وہ ساری باتیں ایمان کے ذریعے سے ہمیں ملتی ہیں. لیکن یہ جو خود کردہ ہے اپنے غلط نظام کی وجہ سے, جو دکھ ہم نے پھیلا رکھا ہے, جو محرومی پھیلا رکھی ہے, جو بھوک پھیلا رکھی ہے, جو لوگوں پر ظلم کا جو ہے بازار گرم ہو رہا ہے, چاہے وہ سماجی سطح پر ہے, گھروں میں ہے, چاہے بازاروں میں ہے, چاہے مارکیٹوں میں ہے, چاہے کھیتوں میں ہے, چاہے کارخانوں میں ہے, یہ سب ہمارے غلط نظام کا نتیجہ ہے, یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے. وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے, تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوت ہیں, تم نے غلط نظام کو قبول کیا ہوا ہے. اب اس کا علاج کیا ہوگا؟ اب علاج ایسے ہوگا جد و جہد کے ذریعے سے اس نظام کو ختم کیا جائے. اس لیے کہ یہ تو میں نے آپ کے سامنے بیماری کا بیان کر دیا ہے, علاج کیا ہے انشاءاللہ اس کے بارے میں گفتگو جو ہے وہ پرسوں ہوگی 11 بجے دن. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.